अजीत सिंह द्वारा लाइव प्रसारण तेज़ी से करते हुए। चलो चालू। ये हैं हमारे अजीत भाई जो कंप्यूटर ऑपरेटर, बहुत फास्ट हिंदी टाइपिंग करते हैं। 1 मिनट में कई हज़ार शब्द लिख डालते हैं। आप देख रहे हैं सामने हाथ इनके चलते हुए। गाय के ऊपर ऐसे लिखते हुए। देख रहे हैं किस स्पीड से लिख रहे हैं। इतने रोज में दिखाया।